मुंबईत पुन्हा एकदा मोनोरेल सेवेतील तांत्रिक बिघाड समोर आला आहे बुधवारी सकाळी वडाळा जीटीबी नगर स्थानकावर चाचणी दरम्यान एक मोनोरेल कोच झुकल्याची घटना घडली ही घटना सकाळी सुमारे नऊ वाजता वडाळा पूर्वेतील आरटीओ जंक्शन जवळ घडली असल्याचं समजतं तात्काळ मुंबई फायर ब्रिगेड आणि मोनोरेल प्रशासनाचे अधिकारी घटनास्थळी दाखल झाले आणि परिस्थिती नियंत्रणात आणली एक दोबारेल सप्टेंबर वापस ये मोनो रेल का सेवा जनता के माध्यम से अच्छा होना चाहिए बोल के नया गाड़ी लेके आए नया ट्रेन ट्रेल बेसिक में देखा है इनका कैसा परफॉर्मेंस है इनका परफॉर्मेंस ठीक नहीं था आज मालूम पड़ा वापस इनका डिफॉल्ट क्या है प्रॉब्लम क्या है ये चेक करेंगे वापस अच्छा ट्रेन लेके आएगी जनता का सेवा में छोड़ देगा इसमें जो लोग मौजूद थे क्या उन्हें कोई दो आदमी था दोनों आदमी अच्छा है कोई इंजूर नहीं हुआ कुछ नहीं हुआ अच्छा है लेकिन ये लगातार दूसरी घटना इसके पहले भी मोनो की घटना हो चुकी है कहीं ना कहीं नागरिक तो चम्बू में हुआ है नागरिक का माहौल पैदा हो जाता है नहीं नहीं जनता को कोई तकलीफ नहीं है चम्बू में जो हुआ था उसी समय जनता को एकदम सेफ्टी तो नीचे उतर के लेके आया किसी का कोई प्रॉब्लम नहीं है आगे भी प्रॉब्लम नहीं होएगा अभी वापस चालू होगा जल्दी एकदम सेफ्टी का माध्यम से कोई कटना कटनी नहीं होगा वो हिसाब से मुख्यमंत्री देवेंद्र साथ, के साथ चालू जन्वार, जन्वार। प्राथमिक तपासात समोर आलंय की चाचणी दरम्यान झालेल्या तांत्रिक बिघाडामुळे हा कोच झुकला सुदैवाने यावेळी मोनोरेलमध्ये कोणतेही प्रवासी नव्हते कर्मचाऱ्यांनी तत्परतेने कृती करून मोठा अपघात टाळला दरम्यान या घटनेवर अंतर्गत चौकशी सुरू करण्यात आली असून बिघाडाचं नेमकं पारण शोधण्यासाठी मोनोरेल प्रशासनानं समिती स्थापन केली आहे